اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کریم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانیاں اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر آرمی چیف کی تقرری سے متعلق سوالات شامل ہیں۔ آج عدالت نے نوٹیفیکیشن کو معطل کر دیا ہے، اگلی اسٹریٹجی کیا ہوگی، کچھ اجلاس ابھی چل رہے ہیں، ان اجلاسوں کے اندر کیا فیصلہ ہوا، ٹائم ٹو ٹائم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اس کے علاوہ سابق صدر اور سابق آرمی چیف پرویز مشرف کے کیس سے متعلق کہانی بھی آج کے پروگرام کے اندر شامل ہے۔ اس کے علاوہ فارن فنڈنگ کیس کی بھی بات کریں گے، اور پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اپنے اکاؤنٹس کا فرانزک کروانے کے نوٹسز جاری ہو چکے ہیں۔ اس کے علاوہ جرم کی کہانیاں کچھ اور بھی ہیں جو پروگرام کے اندر شامل کریں گے۔ آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلسٹ کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ بیرسٹر اسلم شیخ آج پروگرام کے اندر شامل ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے۔ ناظرین، لیے چلتے ہیں آپ کو اسلام آباد۔ اسلام آباد جہاں پر سپریم کورٹ نے پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی مدت ملازمت میں توسیع کا حکومتی نوٹیفیکیشن معطل کر دیا ہے۔ دوسری جانب اس معطلی کے فوراً بعد کابینہ کا ایک اور اجلاس بلا لیا گیا ہے۔ یہ ہنگامی اجلاس ہے اور یہ ابھی تک جاری ہے۔ اس اجلاس کے اندر کیا اسٹریٹجی طے ہو رہی ہے، اس کے متعلق بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ ہمارے رپورٹر اس وقت اسپاٹ کے اوپر موجود ہیں۔ حکومتی نوٹیفیکیشن جو آج سپریم کورٹ نے معطل کیا، اس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس نے کہا کہ وزیر اعظم کو آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا اختیار نہیں ہے، صرف صدر پاکستان ہی اس میں توسیع کر سکتے ہیں۔ اٹارنی جنرل نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع صدر کی منظوری کے بعد دی گئی، کابینہ سے سمری بھی لی گئی، اور پشاور ہائی کورٹ میں بھی اسی طرح کی درخواست دائر ہوئی تھی جو بعد میں واپس لے لی گئی۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ صدر نے 19 اگست کو توسیع کی منظوری دی تھی، تو 31 اگست کو وزیر اعظم نے منظوری کیسے دے دی، سمجھ نہیں آ رہا۔ صدر کی منظوری کے بعد وزیر اعظم نے دوبارہ منظوری کیوں کر دی؟ اٹرنی جنرل نے جواب دیا کہ کابینہ کی منظوری کے بعد وزیر اعظم نے دستخط کیے تھے۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے اپنے ریمارکس میں کہا کہ ہاتھ سے لکھی ہوئی ایک درخواست موصول ہوئی ہے، اور درخواست گزار اور ایڈوکیٹ آن ریکارڈ موجود ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ درخواست کے ساتھ کوئی بیان حلفی بھی موجود نہیں ہے، ہمیں معلوم نہیں کہ درخواست آزادانہ طور پر دی گئی ہے یا کسی دباؤ کے تحت دی گئی ہے، ہم یہ درخواست واپس لینے کی درخواست کو نہیں سنیں گے۔ بعد ازاں چیف جسٹس نے پاک فوج کے سربراہ کی توسیع سے متعلق درخواست کو از خود نوٹس میں تبدیل کر دیا۔ یہاں یہ چیز بھی واضح رہے کہ جسٹس آصف سعید کھوسا شو موٹر نوٹسز، جنہیں از خود اختیارات کے تحت نوٹس کہا جاتا ہے، اس کے شدید خلاف رہے ہیں، اور میری جہاں تک دانست ہے، جہاں تک میری یاداشت ہے، اس کے مطابق بطور چیف جسٹس ان کا یہ پہلا سو موٹو نوٹس ہے۔ اس نوٹس کی سماعت کے دوران انہوں نے کہا کہ ہمارے سامنے درخواست گزار آیا، نہ اس کا کوئی بیان حلفی آیا، جبکہ یہ عوامی مفاد کا معاملہ ہے، اس لیے درخواست کو از خود نوٹس میں تبدیل کر رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے ایک موقع پر دریافت کیا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کی کیسے تعین کیا جا سکتا ہے، یہ اندازہ کیسے لگایا جا سکتا ہے کہ 3 سال تک ہنگامی حالات رہیں گے، کیونکہ حکومت کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ ہنگامی حالات ہیں اور ہنگامی حالات کے اندر جرنیل تبدیل نہیں کیے جاتے، اینی ہاؤ یہ حکومتی موقف ہے۔ انہوں نے کہا کہ ریٹائرمنٹ کو عارضی طور پر معطل کیا جا سکتا ہے۔ آرمی چیف نے 3 ریٹائرڈ افسران کی ریٹائرمنٹ معطل کی، ان پر مقدمہ چلایا گیا اور سزا دی گئی۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے اٹرنی جنرل سے استفسار کیا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں 3 سال کی توسیع کس قانون کے تحت ہوئی، آپ یہ رول نہیں دکھا رہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ کابینہ میں توسیع کی کوئی وجوہات زیر بحث نہیں آئی، کیا کابینہ نے توسیع کی منظوری دیتے ہوئے اپنا مائنڈ اپلائی نہیں کیا، اپنے ذہن کا استعمال نہیں کیا؟ چیف جسٹس نے کہا کہ وفاقی کابینہ سے توسیع کی منظوری ایک سرکولیشن کے ذریعے کی گئی، عدالت عظمیٰ نے سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ یاد رہے کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کے خلاف درخواست جیورسٹ فاؤنڈیشن کی جانب سے دائر کی گئی تھی، جس میں سیکٹری دفاع اور دیگر کو فریق بنایا گیا تھا۔ بعد ازاں ریاض حنیف راہی نے اعلی عدلیہ سے تحریری استدعا کی کہ جیورسٹ فاؤنڈیشن اپنی درخواست واپس لے رہی ہے، تاہم سپریم کورٹ نے اس درخواست کو مسترد کر دیا اور اسے سو موٹر نوٹس کے اندر تبدیل کر دیا۔
रवां साल 19 अगस्त को जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तौसी कर दी गई थी। वजीर आजम ऑफिस से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने मौजूदा मुद्दत मुकम्मल होने के बाद जनरल कमर जावेद बाजवा को मजीद 3 साल के लिए आर्मी चीफ मुकर्रर कर दिया था। नोटिफिकेशन में कहा गया कि आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी इलाकाई सिक्योरिटी की सूरत हाल के तनाजुर में की गई है। और अब सूरत हाल ये है कि चूंकि ये नोटिफिकेशन अदालत की जानब से सुप्रीम कोर्ट की जानब से मुअत्तल किया गया है, कल दोबारा पेशी है, अटॉर्नी जनरल को तलब किया गया है, हुकूमत से जवाब तलब किया गया है कि वो कौन से कानून हैं जिन कानून के तहत इस मुद्दत मुलाजमत में तौसी की गई है। सो काबीना का एक हंगामी इजलास जो कुछ देर पहले खत्म हुआ था दोबारा तलब किया गया और ये इजलास ताहाल जारी है। इजलास के अंदर क्या एजेंडा है, किन पॉइंट्स के ऊपर गौर किया जा रहा है, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर आसिफ शाह मौजूद हैं, तफसीलात उनसे जान लेते हैं। जी आसिफ शाह, क्या तफसीलात हैं? काबीना का हंगामी इजलास दोबारा तलब कर लिया गया और चंद घंटों के नोटिस के ऊपर? जी देखें राय साहब, आज जो अहम डेवलपमेंट हुई थी, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक पिटीशन आई थी, एक दरखास्त आई थी जिसमें कि आर्मी चीफ की तौसी के हवाले से थी, लेकिन फिर उसमें ऐसा हुआ कि जो दरखास्त गुजार था ना वो सामने आया और ना ही उसकी जानिब से कोई वकील पेश हुआ, ना ही एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड जो थे वो सामने आए, जिसपे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कहना था कि ये दरखास्त जो है इसके मुतालिक इसकी तफसीलात जो थी वो तलब की गई। तो अटॉर्नी जनरल का कहना था कि ऐसी एक दरखास्त जो थी वो पेशावर हाई कोर्ट में भी आई थी और उसमें भी क्योंकि उसकी पैरवी नहीं की गई थी तो लिहाजा वो डिसमिस कर दी गई थी। लेकिन अब काबीना के इजलास की कहानी क्या आसिफ शाह? काबीना का दोबारा हंगामी इजलास तलब किया गया है, कुछ देर पहले ये इजलास खत्म होता है, 0 आवर भी होता है, उसके बाद दोबारा इजलास तलब कर लिया जाता है, ऐसी कौन सी हंगामी सूरत हाल थी, कौन सी वजूहात थी, एजेंडा क्या है उस इजलास का? राय साहब, जो सुबह इजलास हुआ था काबीना का, उसका 16 नकाती एजेंडा था, उस 16 नकाती एजेंडे के साथ साथ जो था वजीर कानून पे वजीर आजम इमरान खान ने सख्त बरमी का इजहार किया था, जो जराये में बता रहे हैं कि वो तमाम लवाजमात वो कानूनी पहलू क्यों नहीं पूरे किए गए जो कि आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के हवाले से थे। तो अभी इजलास खत्म होते ही फिर दोबारा जो है एक इजलास तलब किया गया, जो जराये बता रहे हैं और उसके मुताबिक ये प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में ही इजलास होगा और फिर इसमें जो इसका सिर्फ 1 नकाती एजेंडा है जिसमें कि आर्मी चीफ के एक्सटेंशन के हवाले से जो है काबीना से मंजूरी ली जाएगी और मंजूरी लेने के बाद फिर उसका बकायदा एक जो प्रोसेस है उस प्रोसेस को आगे लेकर बढ़ा जाएगा और इसके तमाम कानूनी लवाजमात जो पूरे किए जाएंगे। काबीना की मंजूरी के बाद वजीर आजम जो है वो एडवाइस सदर को भेजेंगे, सदर की मंजूरी के बाद दोबारा जो है ये नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा और कल जो फिर बहुत शुक्रिया आसिफ शाह। कहते हैं कि बेवकूफी अगर हो जाए, कोई गलती हो जाए तो उसको तस्लीम कर लेना चाहिए, जो कानूनी कबाहतें हैं नोटिफिकेशन में उनको अदालत की सरबराही के अंदर, अदालत की सरपरस्ती के अंदर उनकी गाइडलाइन के मुताबिक दूर किया जाए, बजाय इसके कि आप कोशिश ये करें कि अदालत की आंखों में आप धूल झोंके, अदालतों से मामलात को छुपाया जाए, आप दोबारा नोटिफिकेशन जारी करने की कोशिश करेंगे तो मेरा ख्याल है ये कानूनी नहीं होगा। हमारे साथ बैरिस्टर असलम शेख मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि कानूनी सूरत हाल क्या है, क्या इस नोटिफिकेशन की मुत्तली के बाद एक दूसरा नया नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। बैरिस्टर साहब, कानून क्या कहता है? ये अहम तमाम अहम जो कानूनी और जो मुल्की अमूर हैं उनके ऊपर 18वीं तरमीम के बाद काबीना की मंजूरी लाजमी करार दे दी गई है। इसमें रिसेंटली मुस्तफ़ा इम्पैक्ट सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन भी आया है जिसमें यह कहा गया है कि जो भी मामलात होंगे अहम मुल्की अमूर के उसे काबीना अपने अहम इजलास में तय करेगी। सूरत हाल ये बनी है जब से ये नोटिफिकेशन सामने आया है उसके अंदर, और जो काबीना का इजलास है उसमें यह तय किया गया था काबीना मंजूरी देगी और उसको सदर ममलिकत की एक्सेंट के बाद जो है नोटिफिकेशन जारी होगा, जो तरीक़ाकार आइन में वजह किया गया है और कानून के अंदर है। इन्होंने सबसे पहले नोटिफिकेशन जारी कर दिया और नोटिफिकेशन के अंदर आप जब हमने पढ़ा उसको, आपने भी देखा कि कोई रीजंस जो है वैलिड लीगल रीजन नहीं लिखी गई, बजाय इसके कि सिर्फ ये कहा गया कि मुल्की हालात और जो अपना खत्ते की सूरत हाल है उसके मुताबिक हमें 3 साल की तौसी हम इस पोस्ट की कर रहे हैं, जो कि जरूरी नहीं था। इसके लिए सूरत हाल ये है कि ये जो मामलात हैं जिसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने और बाकी बेंच ने बिल्कुल वैलिड जो ऑब्जेक्शंस किए हैं, उन्होंने ये कहा है कि अगर ऐसी सूरत हाल होगी तो क्या ये सीट कंटिन्यू करती रहेगी इसी तरह, या इस तरह पूरी आर्मी को एक्सटेंशन देनी पड़ेगी। तो मेरा ख्याल है कि इस हवाले से बार बार सुप्रीम कोर्ट ये पूछती रही, बेंच ने मुतअद्दद बार इस्तफसार किया कि अटॉर्नी जनरल हमें इस हवाले से आगाह कर दें कि किस कानून के तहत ऐसा हुआ है, कोई आर्मी का कानून बता दें, कोई दीगर कवानीन जो है वो फेडरल गवर्नमेंट के वो बता दें कि जिनके तहत ये तकरीर की गई, और कोई जवाब नहीं था उनके पास। ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपना प्रोग्रेटिव इस्तेमाल किया है और प्रोग्रेटिव इतनी जल्दी में किया है
कि वो जो नोटिफिकेशन जारी करवाने का प्रोसेस तरीकाकार है वो उसको भी मिस कर गए हैं। ये तो सरासर साहब ये प्रोगेटिव कानून के मुताबिक है, मेरा नहीं ख्याल नहीं बिल्कुल नहीं है कानून। अगर कानून के अंदर कोई जस्टिफिकेशन नहीं है आपके पास एक्सटेंशन की तो फिर ये प्रोगेटिव आपका कैसे हो? नहीं वो आइन में इस तरह है कि वजीर आजम की मशावरत से सदर मुमलिकत मंजूरी देंगे। अब वजीर आजम की मशावरत उसमें एक्सटेंशन नहीं है, एक्सटेंशन नहीं है, मंजूरी है नए आर्मी चीफ की। यही मैं अर्ज करने लगा था कि वहां पर नए आर्मी चीफ की मंजूरी है और सूरत हाल ये है कि ये इशू जो है ये काबीना के सामने रखा जाएगा। नोटिफिकेशन के अंदर किसी जगह ये नहीं लिखा गया कि आफ्टर कंसल्टेशन विद द कैबिनेट, वहाँ पर सिर्फ ये लिखा गया अल्फाज ये हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है वो खुद ये समझते हैं कि खित्ते की सूरत हाल और मुल्क की सूरत हाल में ये एक्सटेंशन होना ज़रूरी है, जो कि एक बहुत बड़ा कानूनी लकुना है उसके अंदर। उसी वजह से ये पहले पेशावर हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ लेकिन बाद वहां से दरख्वास्त वापस वजूहात की बिना पर वहां पर परसू नहीं हो सका और आज ये सो मोटो में टर्नओवर हो गया है। अब सो मोटो में इस वक्त तक सूरत हाल ये है कि वो नोटिफिकेशन सिर्फ मुअत्तल हुआ है। अगर हुकूमत की कानूनी टीम इस मामले को टैकल कर लेती है और अदालत उज़्मा को ये बावर कराने में कामयाब हो जाती है कि ये नोटिफिकेशन जो है इसके पीछे बैकिंग जो है वह लॉ की और ज़ाब्ते की मौजूद है और कंसल्टेशन वफाकी काबीना की मौजूद है और प्रेसिडेंशियल जो ऑर्डर है इसके पीछे मौजूद है तो शायद ये बहाल हो जाए। अदरवाइज जो अब नई कोशिश की जा रही है, काबीना का हंगामी इजलास बुलाया गया और मीडिया और रिपोर्टर साहबान जो है उनके सोर्सेज ये बताते हैं, तमाम टीवी चैनल्स के रिपोर्टर्स के सोर्सेज ये कोड कर रहे हैं कि दोबारा एक नोटिफिकेशन जारी करने की तैयारी की जा रही है। क्या कानून इस बात की इजाजत देता है? बिल्कुल नहीं, संगीन गलती होगी अगर ऐसा गवर्नमेंट करती है क्योंकि ऑलरेडी उन्होंने एक गलती कर दी है, उसको सुधारने के लिए बेहतर यह है कि सुप्रीम कोर्ट में अपना मामला रखा जाए और सुप्रीम कोर्ट की स्वाबदेद पर छोड़ दिया जाए कि वो इस मामले को कैसे देखती है। अब जो इम्पॉर्टेंट इशू ये आना है कि आया कि सुप्रीम कोर्ट इनकी तकर्री की जो क्वालिफिकेशन है उसके ऊपर नज़र डालती है या नहीं, या सिर्फ ये देखा जाएगा कि नोटिफिकेशन की जो रिक्वायरमेंट्स वो पूरी हुई है या नहीं हुई। अगर क्वालिफिकेशन का मामला आता है तो ये मामला तूल पकड़ेगा और उसके अंदर फिर ये जो आप पॉइंट आपने पहले उठाया कि क्या ये ज़रूरी है कि नोटिफिकेशन के अंदर रीजंस ये लिखी जाएं कि इनको तौसी दी जा रही है या आइन का असल जो मंबा है जो असल मंशा है वो ये है कि नए आर्मी चीफ जो है 3 साल के बाद तकरर किया जाएगा। तो अब ये देखना है कल की समाअत में कि सुप्रीम कोर्ट अपनी जुरिस्डिक्शन को अपने अख्तियारात को उस हद तक लेकर जाती है या नहीं। अच्छा बहर साहब एक केस था हबीबुल वहाबुल खैरी केस, उस केस का इस नोटिफिकेशन के साथ और सुओ मोटो के साथ कोई तालमेल बनता है, कुछ समझ आती है कि उस केस का कोई रेफरेंस यहां पर दिया जाए क्योंकि उस केस के अंदर तकर्रियों से मुतल्लिक एक्सटेंशन से मुतल्लिक बड़ी खुल के वजाहत की गई है और बड़ा मशहूर केस है वो। जी जी उस केस के अंदर ऐसा था कि उन मामलात के अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तकर्री, उन मामलात के अंदर प्राइम मिनिस्टर का मामलात जो थे, जजेस की तकरीर, वो सारे मामलात उस केस में डिस्कस हुए थे और उसके अंदर एक फार्मूला तय कर दिया और गया बड़ा था। फुल बेंच था, बिल्कुल फुल, 11 रुकनी जी बिल्कुल फुल बेंच ने हमेशा के लिए मामला तय कर दिया था और वो अब तक चल रहा है, जिसके अंदर ये कहा गया था कोई भी हालात हों मुल्क के अंदर या खित्ते की सूरत हाल हो तो जजेस की तकरीर जो है वो इन मामलात में होगी। इसी वजह से जब आपको याद है कि सुप्रीम कोर्ट में मामला गया जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का, तो उसी केस की रोशनी में डिसाइड हुआ कि पीसीओ के तहत हलफ उठाना किसी भी तरह से खित्ते की सूरत हाल या मुल्क की सूरत हाल के एमरजेंसी के अंदर भी जरूरी कोई नहीं भी है। नजरिया जरूरत कोई भी नजरिया जरूरत, यही नजरिया जरूरत अप्लाई किया गया है अब इस नोटिफिकेशन के अंदर। तो अब ये देखना पड़ेगा कि सुप्रीम कोर्ट इसको अपना ब्रॉड सेंस में लेकर जाती है या सिंपल वो टेक्निकलिटीज पे इस केस को समाप्त किया जाता है। क्या हमारे आप फौज के हवाले से वो फैसला मौसर साबित हो सकता है? मामला फौज का नहीं है, मामला सुप्रीम कोर्ट का और आइन का है इस वक्त। वहां पर यह देखा जाएगा कि असूल जो है कानून का वो कहाँ लागू होगा। वो असूल कानून का जो आर्मी भी पाकिस्तान की आर्मी है और पाकिस्तान के आइन के तहत ही वो अपने सारे फंक्शन सर अंजाम दे रही है, तो असूल जो जाब्ता वो तय हो चुका है ऑलरेडी, उसके मुताबिक अगर नई तकरीरी को देखा जाएगा जो आइन में मौजूद है तो फिर ये नोटिफिकेशन का बहाली बहुत मुश्किल नज़र आ रही है। लेकिन अगर टेक्निकलिटीज पर देखा जाएगा तो उसकी शायद ये चांसेस हैं कि गवर्नमेंट उसको किसी तरह से बचाने में कामयाब हो जाए, लेकिन फिलहाल और आइंदा भी नज़र आ रहा है गवर्नमेंट को बहुत बड़ी सुबकी उठानी पड़ेगी इस मामले में। और ये कहा जा रहा है कि आज काबीना के इजलास के अंदर वजीर कानून की काफ़ी सरजरिश की गई है वजीर आजम की जानिब से, वजीर आजम
کئی دنوں سے کافی زیادہ غصے میں ہیں اور کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ تمام تر غصہ آج فروغ نسیم کے اوپر نکل گیا۔ فروغ نسیم اس غصے کو ختم کرنے کے لیے کیا اقدامات اٹھاتے ہیں؟ کل آنے والا دن جو ہے وہ اس حوالے سے بہت زیادہ کلیئرٹی دے سکے گا۔ کابینہ کے اجلاس کے بعد جو سٹیٹمنٹ جاری کیا گیا ہے اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ حکومت فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ ایسا کون سا معاملہ ہے جہاں پر اپوزیشن ہو یا پاکستانی قوم ہو وہ فوج کے ساتھ نہیں کھڑی؟ پوری پاکستانی قوم اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہے، لیکن فوج کے ساتھ ساتھ پوری پاکستانی قوم اپنے آئین کے ساتھ بھی کھڑی ہے، کیونکہ یہ آئین ہی ہمیں بتاتا ہے کہ یہ ریاست ہے، یہ حکومت ہے، یہ فوج ہے اور میں ایک عام شہری ہوں۔ یہ آئین ہی ہمیں بتاتا ہے اور سمجھاتا ہے کہ فوج کے کیا فرائض ہیں، حکومت کے کیا فرائض ہیں، میرے کیا حقوق ہیں، یہ تمام تر چیزیں اس مقدس کتاب میں ہیں۔ اور سب سے پہلے ہم اس مقدس کتاب اور پھر اپنی پاکستانی فوج اور پھر پاکستانی ریاست کے ساتھ بھی کھڑے ہیں۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو مبینہ طور کے اوپر ایک آئین شکن، ایک قانون شکن کی کہانی آپ کو سنائیں گے۔ بہت بہادر بنتا تھا لیکن آج عدالتوں کا سامنا کرنے سے گھبرا رہا ہے۔ کون ہے وہ شخص؟ عدالت کے اندر کیا معاملات زیر غور ہیں؟ وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بریک سے پہلے آپ کو بتایا تھا کہ مبینہ طور پر ایک آئین شکن کی کہانی آپ کو سنائیں گے۔ یہ کہانی سابق صدر پرویز مشرف کی ہے۔ پرویز مشرف کے خلاف بغاوت کیس کا فیصلہ، غداری کیس کا فیصلہ آنے کے قریب تھا کہ وفاقی حکومت کی جانب سے ایک درخواست دائر کر دی گئی جس میں یہ کہا گیا کہ اس کیس کے فیصلے کو روک دیا جائے کیونکہ اس کیس کے اندر بہت سے قانونی سکم باقی ہیں۔ 14 ماہ کے بعد حکومت کو یہ یاد آیا کہ پرویز مشرف کیس کی سماعت میں جو پروسیکیوشن ٹیم ہے وہ درست انداز کے اندر کیس کو لے کر نہیں چل رہی۔ یہ ایک اور لطیفہ ہے حکومت کے پارٹ کے اوپر۔ ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر الاداد صدیقی موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ حکومت نے درخواست میں کیا کہا ہے۔ جی الاداد۔ جی، اسلام آباد ہائی کورٹ نے خصوصی عدالت کا فیصلہ روکنے کے لیے پرویز مشرف اور وزارت داخلہ کی درخواست پر وزارت قانون کو تمام ریکارڈ پیش کرنے کا حکم دیا ہے۔ چیف جسٹس عطر مرزا نے پرویز مشرف کو اشتہاری قرار دیتے ہوئے ان کے وکیل کو دلائل سے روک دیا ہے۔ سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی گئی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے خصوصی عدالت کا فیصلہ روکنے کے لیے پرویز مشرف اور وزارت داخلہ کی درخواست پر آج سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس عطر مرزا کی سربراہی میں جسٹس عامر فاروق اور جسٹس محسن اختر کیانی پر مشتمل بینچ نے سماعت کی۔ چیف جسٹس عطر مرزا نے کہا کہ پہلے ہم وزارت داخلہ کی درخواست پر سماعت کریں گے۔ وکیل بیرسٹر سلمان صفدر نے کہا مجھے بولنے کا موقع دیا جائے۔ چیف جسٹس نے ریمارک دیے پہلے ہمیں وزارت داخلہ کی درخواست سننے دیں، آپ بیٹھ جائیں۔ چیف جسٹس عطر مرزا نے استفسار کیا کہ سپریم کورٹ کی ڈائریکشن کیا کہتی ہے، کیا آپ سپریم کورٹ کے آرڈر سے واقف ہیں؟ سرکاری وکیل نے کہا نہیں، مجھے سپریم کورٹ کی ڈائریکشن کا نہیں پتا۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے استفسار کیا کہ اس وقت ٹریبیونل کس کا ہے؟ سرکاری وکیل نے کہا کہ جسٹس وقار احمد سیف، جسٹس نظر احمد اور جسٹس شاہد کریم ٹریبیونل میں ہیں۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا اگر آپ کو کیس کے حوالے سے نہیں پتا تو سماعت کیسے کریں گے؟ جسٹس عامر فاروق نے استفسار کیا کہ کابینہ نے اس کی منظوری دی ہے؟ سرکاری وکیل نے کہا کہ میں تمام ریکارڈ کنفرم کر کے عدالت کو آگاہ کروں گا۔ چیف جسٹس عطر مرزا نے حکم دیا سابق صدر عدالتی مفرور ہے، وزارت قانون سے تمام ریکارڈ منگوایا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے خصوصی عدالت کا فیصلہ روکنے کے لیے مشرف اور وزارت داخلہ کی درخواست پر سماعت کل تک کے لیے ملتوی کر دی اور وزارت قانون سے تمام ریکارڈ بھی طلب کر لیا گیا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ الاداد صدیقی آپ کا۔ طارق کھوکھر جو کہ اسسٹنٹ اٹرنی جنرل تھے، انہوں نے اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ وہ اس کیس کی پیروی نہیں کر سکتے۔ اس سے قبل ان کی ملاقات وزیر اعظم پاکستان سے بھی ہوئی، اس ملاقات کے بعد وہ آئے، انہوں نے کہا کہ میرا ضمیر ہرگز اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ میں اس کیس کو پرسو کروں اور اپنے سٹانس کو تبدیل کروں۔ اینی ہاؤ، اسی نوعیت کی ایک اور درخواست لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی دائر کی گئی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی یہی صدا کی گئی ہے کہ پرویز مشرف کیس سے متعلق فیصلے کو روک دیا جائے کیونکہ پروسیکیوشن نے
केस को दुरुस्त अंदाज के अंदर प्लीड नहीं किया, मुल्जिम को दफा का प्रॉपर मौका नहीं मिला। हालांकि मेरी यादाश्त और आप नाजरीन के लिए ये बात कोई नई नहीं है कि अदालत मुतद्दद मरतबा इस किस्म के नोटिस जारी कर चुकी है, इश्तिहार जारी कर चुकी है कि परवेज मुशर्रफ अदालत के रूबरू पेश हों। हत्ता कि यहां तक मुझे याद पड़ता है कि अदालत ने यह ऑफर भी किया कि अगर वो ज्यादा बीमार हैं तो वीडियो लिंक के ऊपर उनका बयान रिकॉर्ड किया जा सकता है और अगर परवेज मुशर्रफ चाहें तो एम्बेसी के अंदर जाकर भी बयान रिकॉर्ड करवा सकते हैं, लेकिन परवेज मुशर्रफ की जानिब से ये तमाम तर मामले को फॉर ग्रांटेड लिया गया। अदालतों का एहतराम अपनी जगह पर, लेकिन अदालत के एहतराम को भी मद्देनजर नहीं रखा गया। लाहौर से हमारे साथ हमारे रिपोर्टर नईम अख्तर मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं कि लाहौर में दायर होने वाली दरखास्त के अंदर कोई थोड़ी बहुत तब्दीली मौजूद है या सेम डिटो कॉपी वही पिटीशन लाहौर में भी दायर कर दी गई है। जी नईम अख्तर। जी बिल्कुल, लाहौर हाई कोर्ट में साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की खसूसी अदालत के फैसला महफूज करने के खिलाफ दरख्वास्त पर आज समाअत हुई। अदालत ने दरख्वास्त पर आए एतराज़ात खत्म कर दिया, दरख्वास्त को काबिल समाअत करार दे दिया है। अदालत ने वज़ारत कानून इंसाफ से खसूसी अदालत की तशकील और समरी को कल तलब कर लिया है। अदालत ने मावनत के लिए अटॉर्नी जनरल को भी तलब कर लिया है। जस्टिस ज़ाहिर अली अकबर नकवी ने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की दरख्वास्त पर बतौर एतराज आज केस की समाअत की थी। दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत वज़ारत कानून इंसाफ FIA और खसूसी अदालत के रजिस्ट्रार को फरीक बनाया गया था, जबकि TV पर की खबर जिस पर जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी ने रिमार्क देते हुए कहा कि TV की खबर है कि इस्लामाबाद ने भी कोई दरख्वास्त दायर की गई है, जिस पर ख्वाजा तारक रहीम ने कहा कि वज़ारत दाखिला ने वो दरख्वास्त इस्लामाबाद हाईकोर्ट में दायर की है जो नजरसानी जिस पर जस्टिस मुज़ाहिर अली नकवी ने कहा जो नजरसानी की दरख्वास्त है, इस पर मैं आपकी दरख्वास्त क्यों नहीं आप नई दरख्वास्त क्यों नहीं दायर करते। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने खसूसी अदालत को हदायत दे रखी है, जिस पर ख्वाजा तारक रहीम एडवोकेट ने कहा कि जब परवेज मुशर्रफ पाकिस्तान आएंगे जिस शहर में लैंड करेंगे सबसे पहले ट्रिब्यूनल के फैसले का सामना करेंगे, ट्रिब्यूनल या खसूसी अदालत में खुद ही पेश हो जाएंगे। शुक्रिया नईम अख्तर। अब तो हंसी आती है इस किस्म के दलाइल के ऊपर कि परवेज मुशर्रफ कब वापस आएंगे तो सबसे पहले इस ट्रिब्यूनल के फैसले का एहतराम करेंगे, हंसी वाली बात है। बाकी कानून के मामला जो है उनसे थोड़ा सा डर ही लगता है कि अदालत की कहीं तौहीन ना हो जाए, अदालत तलब ना कर ले, लेकिन वो लोग जो अदालती फैसलों की तौहीन करते हैं वो लोग तो मज़े के साथ बैरून मुल्क रह रहे हैं, इस आइन को तोड़ते हैं, वो मज़े के साथ इंजॉय करते हैं, लेकिन गरीब आदमी के लिए यहाँ पर कानून को फॉलो करना जो है वो जुए शीर लाने के मुतरादिफ हुआ जा रहा है, क्योंकि सख्त हालात के अंदर कानून की अमलदारी जो है वो मज़ीद मुश्किल हो जाती है। मजीद अपडेट्स इस केस के अंदर ये हैं कि लाहौर हाईकोर्ट बार रावलपिंडी बेंच ने भी परवेज मुशर्रफ केस से मुतल्लिक एक पिटीशन फाइल की है और उसके अंदर ये कहा गया है कि इस फैसले को सस्पेंड ना किया जाए बल्कि आईन और कानून की रोशनी के अंदर इस केस का फैसला सुनाया जाए। हमारे साथ दर्शक असलम शेख मौजूद हैं। कॉम्प्लिकेशंस बहुत ज़्यादा हैं, कानूनी मूशगाफियाँ बहुत ज़्यादा हैं, इसलिए मेरा ख्याल है कि हम कमेंट करें, बेहतर ये है कि कानूनदान इसके ऊपर तबसरा करें तो ज़्यादा मुनासिब होगा। जी असलम शेख साहब। जी इसमें देखिए कि सूरत हाल ये है कि जब भी आर्टिकल 6 का कोई मुकदमा होता है तो प्रोसिक्यूशन जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसमें प्रोसिक्यूशन बनती है, वही प्रोसिक्यूटर होती है, उसी ने कंप्लेन फाइल करनी होती है। अब इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये है कि फैसले में इल्तवा जो है वो मुलजिम या उसके वकील की तरफ से नहीं ली जा रही बल्कि प्रोसिक्यूशन ले रही है। प्रोसिक्यूशन क्यों ले रही है, इसमें बड़ी लंबी चौड़ी कहानियां सामने आ रही हैं कि गवर्नमेंट जो है वो इस वक्त इस मुकदमे का बोझ अपने सर नहीं लेना चाहती और उसका डिसीजन कुछ भी आए कॉन्स्परेसी थ्योरीज में इस पर बचना चाह रही है, लेकिन ये सूरत हाल जो है ये कानून और आइन के बहुत ही खिलाफ है। आप समझते हैं कि पहले ही एक केस जो अभी रिसेंटली डिसाइड हुआ मियां नवाज शरीफ का, उसकी वजह से अवाम के अंदर बड़ी बेचैनी पाई जाती है कि एक इंसाफ जो है वो सबको मैसर क्यों नहीं है, उसका तरीक़ाकार एक जैसा क्यों नहीं है, ख़ास के लिए ख़ास इंसाफ है और आम के लिए आम इंसाफ का जो तरीक़ाकार है जिसको हमारी मौजूदा गवर्नमेंट एक स्लोगन लेके आई थी कि दो नहीं एक पाकिस्तान, उसके बिल्कुल अगेंस्ट स्टोरीज बाहर आ रही हैं। तो अब भी अगर ये गवर्नमेंट एप्लीकेशन ना देती तो मेरे ख्याल से बेहतर था, कम अज़ कम मुलजिम की तरफ से कोई
कोई उनका अटॉर्नी उनके उनकी तरफ से वकील जो है वो पेश होता। तो रियासत को फ्रीक बना दिया गया है। पहले रियासत इस केस को लेकर चल रही थी कि आइन के साथ बगावत की गई है, आइन को तोड़ा गया है परवेज मुशर्रफ की जानिब से। अब रियासत ये कह रही है कि उन्हें वक्त दिया जाए, प्रोसिक्यूशन दुरुस्त अंदाज के अंदर केस को लेकर नहीं चल रही, केस को कहीं शायद ढीला ढाला करने की कोशिश की जा रही है। इससे कबल ये केस तैयार किया था अकरम शेख और उनकी टीम ने, जो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की हदायत के ऊपर प्रोसिक्यूशन टीम के सरबराह मुकर्रर हुए थे, लेकिन इमरान खान के आते ही उन्होंने अपने से इस्तीफा दे दिया था। अब जो मामलात हैं वो आपके सामने हैं। बैरिस्टर साहब ने इस हवाले से आपको आगाह किया है कि सूरतेहाल क्या है। सो सूरतेहाल ये है कि परवेज मुशर्रफ के हक में या फिर इस केस को ढीला ढाला करने के लिए मुबीना तौर के ऊपर वफाकी हुकूमत और वजारत दाखिला मैदान अमल में आ चुकी है। वजारत दाखिला के सरबराह ब्रिगेडियर रिटायर्ड एजाज शाह हैं, जो परवेज मुशर्रफ की काबीना के अंदर भी वजीर रहे और वजीर कानून फरोग नसीम भी परवेज मुशर्रफ की काबीना में वजीर रह चुके हैं। सो ये शायद चेहरे बदलने की बात है, निजाम वहीं का वहीं मौजूद है। देखते हैं इस केस का फैसला क्या होता है, कानून यहां पर कौन सा रास्ता इख्तियार करता है, और हमें यकीन है कि हमारी अदालतें यकीनन इंसाफ और कानून के ऊपर मबनी फैसला ही सुनाएंगी। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले। अगली कहानी जिसका बहुत ज्यादा शोर होगा है वो कहानी जिसकी वजह से हुकूमत कुछ बुखलाई हुई नजर आती है, अपोजिशन का मोरल बहुत ज्यादा अप नजर आता है, हत्ता के जो छोटी अपोजिशन की जमातें हैं वो भी नारे लगाती नजर आती हैं कि हुकूमत गई के गई। लेकिन ये मामला इस कदर आसान नहीं है। अगर खुद इस हवाले से फैसला हो भी जाता है और ये फैसला सुना दिया जाता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फॉरन फंडिंग ली है, फर्ज कीजिए मिसाल के तौर के ऊपर, तो भी इस मामले को फाइनलाइजेशन की जानिब जाते हुए कई माह लग सकते हैं। आज से इस केस की बाकायदा प्रोसीडिंग का आगाज कर दिया गया है। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर आसिफ शाह मौजूद हैं। आसिफ शाह से जान लेते हैं कि आज इस केस के हवाले से क्या समाप्त हुई, क्या क्या दलाइल दिए गए और फोरेंसिक टीम ने क्या अपनी रिपोर्ट जमा करवा दी है या नहीं। जी आसिफ शाह, फॉरेन फंडिंग केस जो है उसमें जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर जमातों ने एक शोर मचाया हुआ था कि उसका हल होना चाहिए, तो उसकी बाकायदा से आज समाअत शुरू हो गई है। और समाअत के आगाज के साथ ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को भी इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक सवालनामा जो है वो दे दिया गया और उसका जवाब तलब कर लिया गया है। मौसी शाहनवाज राजा जो कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, उन्होंने कहा कि तमाम तफसीलात इलेक्शन कमीशन को हमने फराहम कर दी हैं, और फरोख हबीब साहब जो कि पार्लियामानी सेक्रेटरी हैं रेलवे के, वो मामले को उलझाना चाहते हैं। उनका कहना था कि 24 जो फरोख हबीब साहब हैं उनका कहना था कि 24 समातें हुई थी फंडिंग केस के हवाले से मुस्लिम लीग नून की, और मुस्लिम लीग नून ने जो है उसका जवाब नहीं दिया और वो भागने की कोशिश कर रही है। जबकि मुस्लिम लीग नून ये कह रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो भागने की कोशिश कर रही है। 5 दिसंबर जो है वो इलेक्शन कमिश्नर साहब की जो है वो रिटायरमेंट का दिन भी है, फिर इलेक्शन कमीशन जो है वो भी गैर फाल हो जाएगा क्योंकि उसके पहले ही 2 रुकन जो है आज सिंध और पंजाब वाले वो मौजूद नहीं है, फिर अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर भी नहीं रहते तो फिर सिर्फ 2 मेंबर रह जाएंगे और उसके बाद जो है इलेक्शन कमीशन जो है वो गैर फाल हो जाएगा। गो की हुकूमत कह रही है कि हम जो है इसके जो मेंबरान की तैनाती है वो कर देंगे, लेकिन ऐसा दिखाई नहीं देता क्योंकि ये जो फॉरेन फंडिंग केस है इसमें पीपल्स पार्टी का भी मामला खुल गया है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का भी मामला खुल गया है, और तमाम चीजें जो है अब वो सबसे पार्टी फंड के हवाले से तफसीलात मांग ली है कि किसने किधर से पार्टी फंड लिया। आसिफ शाह, इस हवाले से आपके पास क्या इत्तलात हैं कि तमाम जो केसेस ओपन किए गए हैं जो इनसे फॉरेन फंडिंग के हिसाब मांगे गए हैं वो एक ही केस के अंदर होगा या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केस चूंकि बिल्कुल हतमी स्टेज के ऊपर है उसकी प्रोसीडिंग अलग होगी और ये बाकी केसेस की प्रोसीडिंग अलग होगी या मुश्तरका तौर के ऊपर क्लब किया जाएगा इन्हें? देखिए राय साहब, होता यूं है कि जब केस चलता है अदालतों में तो फिर वकील भी पेश होते हैं, फिर और कानूनी माहिरीन भी पेश होते हैं, फिर तमाम जो है उनकी कोशिश ये होती है कि कोई भी नहीं फरीक चाहता कि वो हारे, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी नहीं चाहेगी कि उनके खिलाफ फैसला आ जाए या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के खिलाफ फैसला आ जाए या पीपल्स पार्टी के, तो तमाम जो है वो अपनी अपनी तरजीहात पेश करते हैं, तोजीहात पेश करते हैं कि जनाब हमने ये किया, यहाँ से आया, अब हमें टाइम दिया जाए, फलानी डॉक्यूमेंट हम लेकर आएंगे, फलानी जो है हमने फर्म से जो था वो ऑडिट कराया था। तो जब ये मामले चलते हैं तो फिर इसमें आपको मालूम है कि फिर बहुत टाइम लग जाता है, और 5 दिसंबर जो है वो इलेक्शन कमिश्नर की जो है वो रिटायरमेंट की मुदत भी है, तो अगर ये मामला ज्यादा चलता है, अगर वर्किंग डेज आप लगा लें कितने वर्किंग डेज रह गए, 3 वर्किंग डेज जो है वो इस हफ्ते के रह गए और उसके बाद 2 वर्किंग डेज 3 वर्किंग डेज जो है वो अगले हफ्ते के होंगे, तो 6 वर्किंग डेज टोटल बन रहे हैं,
उसमें अगर ये मामला निपटता तो मुझे नजर नहीं आता, और जब वो नहीं निपटेगा तो जाहिर है फिर इलेक्शन कमीशन भी गैर फाल हो जाएगा और ये मामला आगे की तरफ चला जाएगा। तो ये फॉरेन फंडिंग केस जो है ये एक काफी तवील केस बनता जा रहा है, और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कह रहे थे रैबर कमेटी जो गई थी इलेक्शन कमीशन में कि इसका फौरन फैसला कर दें, तो ऐसा फैसले जो है वो फौरन तो होते नजर नहीं आ रहे, और ये मामला जो है वो आगे जाएगा। बहुत शुक्रिया आपका आसिफ शाह, सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि होता है शबो रूज तमाशा मेरे आगे, इसके बाद मेरा ख्याल है कुछ कहने की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा क्लियर है ये मैसेज। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फारूक हबीब का इस केस की समाप्त के बाद क्या कहना था वो सुन लीजिए। पीएमएलएन हमेशा जवाब देने से गरेजा रही, हमेशा जो है वो राह फरार इख्तियार करते रहे, अब इनको लेने के देने पड़ गए, अब अपना हिसाब भी जो है वो साथ इनको देना पड़ रहा है, तो अब अपना हिसाब देना है तो इनको राह फरार जो है वो किसी सूरत जो है वो हम इख्तियार नहीं करने देंगे। नवाज शरीफ ने जो पार्टी के अपने अकाउंट्स को मनी लॉन्ड्रिंग के लिए इस्तेमाल किया है उनका सीधा सीधा जवाब जो है वो उनको देना पड़ेगा, शहबाज शरीफ को जवाब देना पड़ेगा, और इनकी तमाम तर कली जो है वो खुल के सामने आएगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि जवाब देना पड़ेगा, जवाब देना चाहिए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, या कोई भी सियासी जमात हो, जब उनसे कोई सवाल किया जाए पब्लिक की जानिब से, मुखालिफ सियासी जमात की जानिब से, तो उसका जवाब दलील के साथ देना चाहिए, बजाय इसके कि जैसे इमरान खान जब अपोजिशन के अंदर थे तो ये कहा करते थे कि हम इनसे हिसाब मांगते हैं, तो ये कहते हैं कि फलाना भी चोर है, फलाना भी चोर है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी उसी रविश के ऊपर लगता है चल पड़ी है, जब उनसे हिसाब मांगा जा रहा है तो कह रहे हैं वो भी चोर है, वो भी चोर है, उससे भी हिसाब लो, उससे भी हिसाब लो। और मुझे इमरान खान की वो तकरीरें याद आती हैं जब वो कहा करते थे कि एहतसाब का अमल सबसे पहले वजीर आजम से शुरू होगा, और वजीर आजम का सबसे पहले एहतसाब किया जाएगा, और उसके बाद फिर सबका एहतजाज नीचे अक्रॉस द बोर्ड होगा। तो भाई आपकी जमात है इस वक्त इक्तदार के अंदर, आप अपना हिसाब दे दीजिए, बाकियों का हिसाब भी लीजिएगा और पब्लिक के सामने लीजिएगा, ओपन कोर्ट के अंदर लीजिएगा, जरूर लीजिएगा, लेकिन चूंकि आपका केस जो है वो फाइनलाइजेशन की स्टेज के ऊपर है, इस वक्त इस किस्म के हथकंडे अवाम को क्लियर कर रहे हैं कि आप एहतसाब से, आप इंक्वायरी से, आप रसीदे देने से, आप मनी ट्रेल देने से भागना चाह रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मोहसिन शाह नवाज रांझा भी आज इलेक्शन कमीशन के रूबरू पेश हुए, उनका क्या कहना था वो भी सुन लीजिए। ये पिछले 5 साल से जो इस केस को लटकाने के लिए कभी किसी अदालत में जाते हैं, कभी कहीं स्टे की दरखास्त देते हैं, और पिछले 5 सालों में इनको कितने ऑर्डर्स किए हैं इलेक्शन कमीशन ने कि अगर आपने अपना रिकॉर्ड ना जमा कराया तो ये तसव्वुर कर लिया जाएगा कि आपने फॉरेन फंडिंग भी ली है। अगर तो ये कहते हैं कि हम साफ हैं तो अपना हिसाब दे दें, क्यों हिसाब देने से भाग रहे हैं, क्यों चोर रास्ते से निकलने की कोशिश करते हैं पिछले 5 सालों से। तो ये जो है अब इनकी चोर के पकड़े जाने का वक्त जो है अब वो हुआ जाता है। जी बैसर साहब, आपको भी हंसी आ रही है या नहीं आ रही, एनी हाउ कानून की जानिब चलते हैं, कानून की मंशा क्या है, क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के अकाउंट्स की डिटेल इस केस के साथ नथी की जा सकती हैं या नहीं की जा सकती, कानून क्या कहता है? सूरत हाल ये है कि जब से रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पब्लिक एक्ट 2017 आया था उस वक्त से ये सूरत हाल है कि कानून के जब भी आपने इलेक्शन विन करना है 2 साल के अंदर अंदर आपने अपने जो इलेक्शन के अखराजात हैं उनका ऑडिट करवाना है, तमाम पार्टीज जो हैं उन्होंने अपना ऑडिट इलेक्शन कमीशन को सबमिट करना है। ये आप देख लें कि इसी वजह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपना पिछला भी नहीं करवाया, नवाज़ लीग ने अपना पिछला नहीं करवाया अभी तक ऑडिट, और रिसेंटली जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनका ऑडिट भी पेंडिंग है जो कि अपना इलेक्शन कमीशन ने रिक्वायर किया लेकिन वो नहीं दे रहे। मसला सिर्फ ये है कि फंडिंग आना जुर्म नहीं है, फंडिंग जहां पर गलत इस्तेमाल हो रही है और उसके सोर्स ना बताना ये जुर्म है। तमाम दुनिया में पार्टीज़ को फंडिंग्स मिलती हैं और वो फंडिंग इस्तेमाल होती है इलेक्शन में और पार्टी के दूसरे मामलात में। यहां पर तीनों जमातों पर इल्ज़ाम जो सिंगल एजेंडा पर वो यही है कि इन्हें गैर मुल्की और ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान के दुश्मन स्टेट्स हैं वहाँ से फंडिंग आई हैं और ये फंडिंग को मनी ट्रेल के ज़रिए और रसीदा दिखा के क्लियर नहीं कर रहे। स्पेशली यहाँ पर जो गवर्नमेंट इन एक्शन है और इन पावर है तो उसके ऊपर जिम्मेदारी ज़्यादा जो आयद होती है वो इसलिए है कि ये सब जमातों के ऊपर इल्ज़ाम लगाते रहे हैं कि तमाम जमातें जो हैं बाकी वो उनके मामला जो हैं वो ठीक नहीं है, हमारे मामला ठीक है। अब चूँकि इनका वक्त आया हुआ है, अब जैसे कि हमारे रिपोर्टर ने बताया कि टाइम बहुत कम रह गया है, नया इलेक्शन कमीशन फाल होने में शायद 3 से 4 माह या 6 माह लग जाएँ,
तो अब जब तक वो अगर वेरी नेक्स्ट डे भी आ जाए तो वो तो पूरे केस की दोबारा से समाप्त होगी, क्योंकि वो बेंच टूट चुका है और उसके अराकीन की तादाद जो है वो इंतहाई कम रह गई है। बड़ा इनको टाइम मिल गया है अब दोबारा अपनी सफ़े दुरुस्त करने का, तो अगर ये नहीं देंगे तो डेफिनेटली जैसे आपने कहा परसेप्शन तो अवाम के सामने ये बन चुका है कि जब ये दूसरों पर इल्ज़ाम लगाएंगे तो अपनी तरफ भी वही उंगलियां इनकी तरफ उठती हैं कि ये अपने मामला शफाफियत से क्यों नहीं पेश कर रहे इलेक्शन कमीशन के सामने, जो आयन की रिक्वायरमेंट है, कानून की रिक्वायरमेंट है, और वैसे भी मोरालिटी ये डिमांड करती है कि हमारी जो सियासी जमातें हैं और सियासी लीडर जो हैं वो करप्शन से पाक हों, तभी वो मुल्की मामला चलाएँगे। तो अब देखते हैं ये जो दो चार दिन रह गए हैं उसके अंदर किस तरह ये मामला को चलाते हैं आगे। इमरान खान साहब, आपसे बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी इस कौम को, जब आप बरसर इक्तदार आए आपने कहा कि करप्शन का खात्मा होगा, एहतसाब अक्रॉस द बोर्ड होगा और जो भी सवाल पूछा जाएगा उसका जवाब दिया जाएगा, रियासत मदीना बनाया जाएगा, और जिस तरह उम्र खताब रजी अल्लाह ताला अन्हा से दूसरी चादर का सवाल पूछा जाता था, एक आम शहरी पूछ सकता था, इसी तरह इस रियासत में किसी से भी कोई भी सवाल पूछा जा सकता है। तो खान साहब, अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या किसी भी सियासी जमात के ऊपर कोई इल्ज़ाम है वो जवाब नहीं देते तो कानून के मुताबिक इनको चौराहों के अंदर लटका कर सजा दीजिए, लेकिन खुदा रा उससे कबल आप अपना एहतसाब जरूर करवा लीजिएगा, क्योंकि आपका मामला तो फाइनल स्टेज के ऊपर है, उसका फैसला आने दीजिए, वो फैसला आएगा तो हमें पता लगेगा कि खान साहब कितने नीट एंड क्लीन हैं आप, और वो लोग जो ये कहते हैं कि जो फॉरेन फंडिंग हुई उसके साथ आपके अहले खाना में से किसी ने कोई अकाउंट्स बनाए, दुबई में फ्लैट्स लिए, वो इल्ज़ाम गलत साबित हो सकेंगे। सो हम ये चाहते हैं कि ये इल्ज़ाम गलत साबित हों, आप नीट एंड क्लीन होकर निकलें, उसके बाद फिर इन जमातों को लटकाइएगा, लेकिन पहले अपने साफ और शफाफ हाथ पब्लिक को दिखा जरूर दीजिए। वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो वजीर आजम के खिलाफ तौहीन अदालत की दरखास्त की समाप्त हुई है, उस दरखास्त का फैसला क्या हुआ आपको बताएंगे, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर की गई थी। इस दरख्वास्त में कहा गया था कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने कुछ रोज़ पहले तकरीर की है जिसमें अदलिया को मिलाइन किया गया है, अदलिया पर इल्ज़ाम लगाए गए हैं, निज़ाम इंसाफ के ऊपर उंगलियाँ उठाई गई हैं। इस केस पर आज क्या समाअत हुई, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर अलादात सदीकी इस्लामाबाद से मौजूद हैं। जी अलादात सदीकी जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त नाकाबिले समाअत करार दे दी है। अदालत ने आलिया ने इकरार दिया कि फर्ज करते हैं वजीर आजम ने दुरुस्त ब्रीफिंग न मिलने के बायस हकायक के बरखिलाफ बयान दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आतिक मंजिला की सरबराही में दो रुकनी बेंच ने वजीर आजम इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त की समाअत की। दरख्वास्त गुजार समीउल्ला खान एडवोकेट ने मौकफ अख्तियार किया कि 18 नवंबर को इमरान खान की तकरीर में आला अदलिया को स्कैंडलाइज करने की कोशिशें की गई। चीफ जस्टिस आतिक मंजिला ने दरख्वास्त गुजार से कहा कि क्या आप मुंतखब वजीर आजम के खिलाफ ट्रायल कराना चाहते हैं, अदालतें तनकीद सुनने के लिए तैयार हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दलाइल सुनने के बाद फैसला महफूज किया, बाद में सुना दिया महफूज शुदा फैसला और दरख्वास्त नाकाबिले समाअत करार देकर खारिज कर दी। अदालत ने करार दिया अदालतों को तनकीद का खौफ नहीं, अदालतें नेक नीति से की गई तनकीद की हौसला शिकनी नहीं करती। फैसला में कहा गया अवाम ने इमरान खान को इंतजामिया के सबसे बड़े ओहदे के लिए मुंतखब किया, इमरान खान ने वकला तहरीक में कानून की हुक्मरानी और आइन की बालादस्ती के लिए अहम किरदार अदा किया। फैसला में कहा गया कि अदालत फर्ज करती है कि वजीर आजम ने दुरुस्त ब्रीफिंग न मिलने के बायस हकायक के बरखिलाफ बयान दिया। शक का फायदा हमेशा अवाम के मुंतखब नुमाइंदों के हाथ में जाता है और इस तरह बहुत बहुत शुक्रिया अलादात सदीकी। शक का फायदा मुंतखब अवामी नुमाइंदों को जाता है, अदालतें तनकीद सुनने के लिए तैयार हैं, इमरान खान को मुमकिन तौर के ऊपर दुरुस्त ब्रीफिंग नहीं दी गई और अदालतें मुस्बत तनकीद के लिए तैयार हैं। यह सब कुछ है कहना था इस्लामाबाद हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस सतर मिनल्ला का। अब बैरिस्टर असलम शेख, तनकीद मुस्बत है या मनफी है, यह अदालती प्रोगेटिव है, किस तरह ये डिसाइड हो सकेगा, किस तरह यह फैसला किया गया कि वजीर आजम को ब्रीफिंग दुरुस्त नहीं दी गई, क्या यह स्पेकुलेशन थी, स्पेकुलेशन की बुनियाद के ऊपर फैसला दिया गया? डाउट दिया गया है प्राइम मिनिस्टर को, चूँकि शायद ये उनकी तरफ से पहला बयान था उनके पूरे टेन्योर में जिसमें उन्होंने खुलकर अदलिया के ऊपर तनकीद की, और शायद ये एक वार्निंग भी थी उनके लिए कि अगर मुस्तकबिल में ऐसा कोई वाकया होता है तो शायद रिपीट जो चांस है वो प्रिकॉशन मेजर्स जो होते हैं वो
उन्हें नोटिस तो खैर मिल गया है, तो आइंदा से वो मोहतात रहेंगे, क्योंकि सूरत हाल ये है कि अदलिया जो इससे पहले भी फैसले करती रही है, आपको याद है कि मेंबरान कौमी असम्बली उसके अलावा प्राइम मिनिस्टर्स को उन्होंने तोहीन अदालत में इसी तरह चार्ज किया है। सेनेटर निहाल हाशमी हैं और फैसलाबाद से एक कौमी असम्बली के मेंबर हैं तलाल चौधरी साहब, उनको इसी तरह चार्ज किया गया है। उसके बाद ख्वाजा साद रफीक को गालिबन चार्ज किया गया था। तो ये वार्निंग्स तो आती जाती रहती हैं इनके पास और इनको पता होता है। अब सूरत हाल ये है कि ये अदालत की सिर्फ वार्निंग भी होती है, थोड़ा सा उनको समझाया जाता है कि इस दफा हमने आपको मार्जिन दे दिया है, शक का फायदा दे दिया है, नेक्स्ट टाइम मोहतात रहे। ये बिहाइंड द सीन या इन लफ्जों के पीछे जो मफहूम होता है कुछ, ये भी हो सकता है वो अल्फाज जो है डिसीजन के उसके ऊपर गौर करने की जरूरत है। चूंकि इनको नोटिस जारी हो चुका था कि आपने ये तकरीर की है, इसीलिए उस दरख्वास्त जो है पहले समात के लिए मंजूर हुई और उसके बाद नाकाबिले समात करार दिया गया। चूंकि ये चीज वार्निंग में आ जाती है, क्योंकि सब एग्जीक्यूटिव की सबसे बड़ी पोस्ट पर इमरान खान साहब बैठे हुए हैं, तो उनके लिए एहतियात सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि वो जो भी मामलात मुल्की मामलात ख़ास तौर पर जो अहम इदारे हैं जिसमें अफवाज पाकिस्तान है, अदलिया है और जो पार्लियामेंट है, उनके बारे में जब भी कोई अल्फाज इस्तेमाल करेंगे तो वो एक बहुत ही मिसाल बन जाएंगे। जैसे खान साहब की ऑपोजिशन के अंदर की जाने वाली तकरीरें, वो सिविल नाफरमानी की बातें, वो धरने, वो झगड़े, वो तमाम तर चीज़ें आज मिसाल बन चुकी हैं। और ऑपोजिशन में जो लोग हैं वो आज इमरान खान को ये दलीलें देते हैं कि जब आप ऑपोजिशन के अंदर थे तो यही सब कुछ करते थे, उस वक्त मुल्की मईशत को खतरा था, हम आपको समझाते थे लेकिन आप नहीं समझे। सो मुल्की मईशत जो है वो इस वक्त नोज फॉल के ऊपर है और हालात आपकी वजह से ही ये सब कुछ हो चुके हैं। एंड आई होप कि अगर इमरान खान खुद को लीडर समझते हैं और ये समझते हैं कि लोग उनको फॉलो करते हैं तो आइंदा एहतियात बरतेंगे, क्योंकि अदारों का एहतराम अगर होगा तो ही इस मुल्क के आइन का एहतराम हो सकेगा। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलते हैं, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा डिस्कस करना चाहेंगे कि क्या होता है जब बच्चों को बेजा प्यार दिया जाता है, उन्हें पैम्पर्ड किया जाता है, तो फिर वो बड़े बल्कि काफ़ी ज़्यादा बड़े होने के बाद भी बदतमीज़ के बदतमीज़ ही रहते हैं, तहजीब उनके पास से होकर भी नहीं गुजरती। जो आपको फुटेज दिखाने जा रहे हैं ये फुटेज ज़रा गौर से देखिए और फिर फैसला कीजिए कि ये खातून ने जो कुछ किया किस हद तक दुरुस्त था। ये खातून, इनका ताल्लुक कराची के साथ है, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर राजा इमरान मौजूद हैं, उनसे ज़रूर जानेंगे कि ये सब कुछ क्या हुआ, लेकिन उससे पहले ये फुटेज देख लीजिए। ये देखिए जी, इस वक्त हम मौजूद हैं शहबाज के ऊपर, ये इन्होंने शुजात शहबाज का सिग्नल जंप किया है और मुसलसल बदतमीजी कर रही है, मुसलसल रोकेंगे आपको। ये देखें सिग्नल वॉलेशन करके आई हैं, ये सिग्नल वॉलेशन करके आई हैं और गालियां दे रही हैं, गाड़ी नहीं जाएगी यहाँ से। आपने सिग्नल जंप किया, अपना लाइसेंस दीजिए, शिनाख्ती कार्ड दें, बताएं जिसको बताना है, जिसको बताना है बताएं। ये सिग्नल वॉलेशन कर रही हैं और फिर उलझ रही हैं, गालियां दे रही हैं, कह रही हैं अभी आपके बाप को बताती हूँ। सर देखें, इनको चलान देना जरूरी है, सिग्नल जंप करके आई हैं और फिर हाँ और फिर गालियां दे रही हैं। कराची के लोग इंतहाई महजब लोग होते हैं, जिस तरह पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती इसी तरह तमाम लोगों की तबीयत और सोहबत भी बराबर नहीं होती। लोग अमूमन अपने घरों से सीखते हैं, अपने वालदैन से सीखते हैं, और जो बच्चे अपने वालदैन से अपने घरों से ना सीख सकें उनको दोस्त अहबाब सिखा दिया करते हैं, और जो लोग इनसे भी ना सीखें फिर उनको वक्त सिखाया करता है, और वक्त का दिया हुआ सबक बहुत ज़्यादा ज़ालिमाना होता है। ये खातून तो खैर सीखने के अमल से शायद बहुत आगे निकल चुकी हैं, अच्छी खासी उम्र है की, लेकिन इसके बावजूद अपने से बड़ी उम्र के शख्स को जिस अंदाज के अंदर इन्होंने मुखातिब किया, जिस किस्म की गलीज गालियां दी वो हम आपको नहीं दिखा सके, वहां पर हमने बीप लगा दी है। हमारे साथ हमारे रिपोर्टर राजा इमरान मौजूद हैं, उनसे मजीद अपडेट्स जान लेते हैं। जी राजा इमरान, क्या हुआ ये तमाम तर मामला, और खुदारा इन खातून की जुबान को कोड मत कीजिएगा, बड़ी ही गलीज किस्म की जुबान इस्तेमाल की है इन्होंने। जी बिल्कुल राय साहब, इस हवाले से अगर खातून की बात की जाए तो उनकी जो बातें हैं वो तो हम वैसे भी कोड नहीं कर सकते। अलबत्ता उन्होंने जिस हिसाब से तजलील की और जो गाली गलौज की है
तो इस हिसाब से पता चलता है कि वो पढ़ी लिखी जरूर है लेकिन वो जाहिल है, पढ़ी लिखी जाहिल खातून है, क्योंकि आए रोज हम देखते हैं कि ट्रैफिक पुलिस के खिलाफ उनकी खबरें चला रहे होते हैं, ट्रैफिक पुलिस भी गलत काम कर रही होती है। लेकिन इस मामले में को जब देखा गया है तो इस हवाले से मेरी, क्योंकि वहाँ के जो एसओ सेक्शन ऑफिसर है उनसे मेरी बात हुई, उनका कहना यह है कि सिग्नल वॉयलेशन इसने वॉयलेशन की है जो ट्रैफिक की, उसके बाद इसको रोका गया लेकिन खातून ने रुकी और उसके बाद उसने गाली गलौज करना शुरू कर दिया और जो अल्फाज किए हैं वो वीडियो में भी आप देख सकते हैं, बीप लगा के अगर आप चला रहे हैं तो इस हवाले से, क्योंकि अभी ताजा तरीन जो अपडेट इसमें है कि मेरी थोड़ी देर पहले जब बात हुई एसओ डिफेंस से, उनका ये कहना था कि खातून का जो एड्रेस है वो ले लिया गया क्योंकि खातून फरार होगी वहां से, दोनों अफसरान को धक्के देते हुए फरार होगी और वो गाड़ी से नहीं उतरी थी, जिसके बाद खातून ने 15 राजा इमरान मुकदमा कोई दर्ज कर लिया गया है और मुकदमे के अंदर सिर्फ सिग्नल वॉयलेशन की दफा लगी है या गालम गलोच धमकियां देने की दफा भी लगी है, क्योंकि खातून ने न सिर्फ गलीज गालियां दी हैं, बदतमीजी की है, बल्कि सरकार के काम में मुदाखलत भी की है, तो क्या वो दफात भी लगाई गई है? जी बिल्कुल, इस हवाले से डीआईजी ने जो है जरूर एक्शन लिया, अभी तक मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, अलबत्त इस हवाले से जो है एड्रेस जरूर उस खातून का जो है वो हासिल कर लिया गया है और इस हवाले से पुलिस का यही कहना है कि उसकी तलाश जारी है और इसके खिलाफ जो कानूनी कार्रवाई है वो। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और मजीद इतलात ये हैं, हमारे एक रिपोर्टर इस एड्रेस के ऊपर भी पहुंचे हैं तो मालूम हुआ वो खातून जो बहुत फन्ने खान अपने आप को समझती थी, जो समझती थी कि वो बहुत बड़ी तुर्रम खान है और उनके बड़े हाई अप्स के साथ ताल्लुकात हैं और जैसे वो टेलीफोन के ऊपर बात करवाने की कोशिश कर रही थी, वो खातून अब अपने घर के अंदर मौजूद नहीं है, वो मफरूर हैं कि उनको मालूम है उनकी गिरफ्तारी हो सकती है, लेकिन ये मामला चूंकि सिंध हुकूमत का है सो कुछ भी हो सकता है, ये भी हो सकता है कि वो साहब जो इस केस के अंदर कंप्लेनेंट बने वो खुद ही अपने केस को वापस ले लें। बरसर असम शेख साहब, इस खातून ने सिग्नल वॉयलेशन की, कार्य सरकार में मुदाखलत की, इसने गालियां दी हैं पुलिस ऑफिसर को और इंतहाई नाजेबा अल्फाज जो मैं आपको टेलीविजन स्क्रीन पर बता नहीं सकता वो अदा किए हैं, क्या केस बनता है, कितनी सजा हो सकती है या बेलेबल ऑफेंस है, खातून को खातून होने का मार्जिन दिया जाएगा, सुबह अदालत पेश किया जाएगा, जमानत होगा, घर आ जाएंगी? ये सुप्रीम कोर्ट का रिसेंट डिसीजन आया जिसके मुताबिक ख़वातीन को एक बहुत ज़्यादा जो मार्जिन दिया गया है कि वो उनके ख़ास तौर पर नॉन बेलेबल ऑफेंसेस में भी उनकी बेल बहसीत खातून ले ली जाएगी। अब इसमें जो बाज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि 506 जो टू लगेगी जिसमें उन्होंने धमकियाँ दी हैं, मे बी वो धमकियाँ किस लेवल की हैं वो जब कंप्लेंट दर्ज होगी तो उसके वर्डिंग्स देखने पड़ेंगे और उसके अलावा जो इन्होंने 188 कार्य सरकार में, जैसे आपने पहले फरमाया, कार्य सरकार में मुदाखलत की है, जो एक पुलिस ऑफिसर का हुक्म था मौके के ऊपर कि आपने रुक जाना है या ये वायलेशन नहीं करनी, ये मेरा ऑर्डर है, उसकी मुदाखलत में अगर उनके उन्होंने कोई मज़ीद ऑफेंसेस किए हैं वो भी उसमें ऐड होंगे। अब सूरत हाल ये है कि ये ज़्यादा कानूनी से ज़्यादा मैं ये कहूँगा कि ये अखलाकी मामलात हैं कि लोगों को ये एहसास होना चाहिए कि कानून जो है वो जहां भी हरकत में आता है उसका एहतराम करना चाहिए। साहब बिल्कुल आखिरी मरहले के अंदर 30 सेकंड होंगे आपके पास, मुझे ये बताइए कि अगर इसकी खातून की जमानत हो जाती है तो क्या हम अपने आने वाली नस्लों को और दीगर खवातीन को ये मैसेज नहीं दे रहे कि आप किसी भी कांस्टेबल के साथ, किसी भी लॉ एनफोर्सिंग एजेंसी के साथ कोई भी बदतमीजी कर दें, उनसे उनके बाप का पूछ लें और ये कहें कि तुम्हारे बाप के साथ मैं बात करवा रही हूं, गलीज गालियां दे लें, दूसरे दिन उनकी जमानत हो जाएगी, यहां पर अदालतों को स्ट्रिक्ट फैसला लेना पड़ेगा और इस खातून को सजा देनी होगी। ये बिल्कुल डिस्क्रेशन है अदालत की कि जब वो अदालत ये देखे। व्हाट डू यू सजेस्ट सर? सजेशन यही है कि जो आप देख रहे हैं कि हम गुज़श्ता 2-3 दहाइयों से मुआशरा जो है वो इनेताद का शिकार है, यहाँ पर तालीम तो है, तरबियत कोई नहीं है, आप देखते हैं घरों में भी यही हाल है, स्कूल कॉलेजों में भी यही हाल है और जहाँ इदारे जहाँ से हम ट्रेन होते हैं जिनमें वकला हैं, डॉक्टर्स हैं और बाकी लोग हैं, वहाँ पर भी यही हाल है। तो ये जब तक तरबियत का मामला तालीम के साथ अटैच नहीं किया जाएगा, हमारे सीनियर्स, हमारे असातिज़ा, हमारे वालदैन, हमारे दोस्त अहबाज और हमारे बड़े मिलने वाले जो हैं बुज़ुर्ग हैं, वो हमें इन चीज़ों पर वापस नहीं लेके आएंगे कि हर एक चीज़ की लिमिट है, तब तक ये मामलात और ये वाकयात आप देखेंगे रोज़मर्रा हो रहे हैं और बढ़ते जा रहे हैं, जो कि एक बहुत तशीफनाक बात है।
یہ تشویشناک بات ہے، اور جیسے کہ پہلے کہا کہ تربیت کا عمل گھر سے شروع ہوتا ہے، گھر میں اگر تربیت مکمل نہ ہو سکے تو پھر دوست احباب سے آپ سیکھتے ہیں اور اس کے بعد پھر آپ کو معاشرہ سکھاتا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ عدالتیں بھی اس معاشرے کا حصہ ہیں اور یہ وقت ہے اس خاتون کو سکھانے کا، بلکہ سبق سکھانے کا، تاکہ دیگر وہ لوگ جو وائلیشن آف لا کرتے ہیں، جو پولیس کانسٹیبل کو، وہ لوگ جو آپ کو قانون کی راہ دکھاتے ہیں، ان سے بدتمیزی کرتے ہیں، وہ دوبارہ بدتمیزی نہ ہو سکے۔ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، اپنے میزبان راہ حسنین کو اجازت دیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے، کیونکہ آپ ہی تو ہیں پاکستان۔